पाइप रिलाइनिंग एक आधुनिक और किफायती तरीका है जो बिना तोड़फोड़ किए लीक हो चुके या जंग लगे पाइपों की मरम्मत के लिए इस्तेमाल किया जाता है। इस प्रक्रिया में पाइप के अंदर एक नई मजबूत परत बनाई जाती है जो न केवल लीक को रोकती है बल्कि पुराने पाइपों को भी पूरी तरह से बदल देती है। यह विधि खास तौर पर उन जगहों के लिए उपयोगी है जहां पाइप बदलने के लिए दीवारें फर्श को तोड़ना बहुत मुश्किल होता है। इस प्रक्रिया की शुरुआत में पाइप के अंदर जमी गंदगी और जंग को पूरी तरह से साफ किया जाता है। इसके बाद पाइप में रेजिन से भरी एक लचीली ट्यूब डाली जाती है जिसे दबाव की मदद से फैलाया जाता है। जब रेजिन ठोस हो जाता है तो पाइप के अंदर एक नई परत तैयार हो जाती है जो पुराने पाइप से कहीं अधिक मजबूत और टिकाऊ होती है।